incessantly and you may make more enemies than you meant to. So the next time you're at it, remember it's not just the traffic cops but the Shahenshah of Bollywood who's watching too. The Big B is no stranger to khaki police uniforms on screen, but now he's stepped into a real-life role, law enforcer, by teaming up with Mumbai's police. The joint appeal is to persuade motorists to avoid car horns and turn every day into a no honking day. मुंबई ट्रैफिक पुलिस और हरीश बैजल जी ने हमसे बात की कि वो 7 अप्रैल को नो हॉर्न डे मनाना चाहते हैं, जबकि 7 अप्रैल को मुंबई में जो भी गाड़ी चला रहे हैं वो हॉर्न ना बजाएं। ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लगा मुझे, क्योंकि वैसे भी एक तो यहाँ पर साउंड पोल्यूशन जो है बहुत ज़्यादा है, और एक दिन अगर हम लोग सब हॉर्न ना बजाएं तो हम सबको कितना सुकून मिलेगा, ये सोच करके मैंने अपना योगदान इसमें दिया है। Bacchan isn't only pleading for less noisy streets, but appealing to citizens to abide by traffic rules. यही कहूँगा कि ट्रैफिक के जितने भी नियम हैं उनका पालन करें। कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पर हॉर्न नहीं बजाना चाहिए, अस्पताल जैसे है या स्कूल्स वगैरह के सामने, क्योंकि वो डिस्टर्ब होते हैं, कोर्ट्स के सामने, तो इनका ही अगर हम लोग पालन कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। In Mumbai with Iqbal Parvez, Yogesh Damle for NDTV.